तो दोस्तों जो ये हमारे पिछले ब्रेक होते हैं ना, कई बार दोस्तों ब्रेक नहीं लगती हैं, जाम होने लगते हैं या फिर पिछले पहिए से आवाज़ आने लगती है चूं चूं की। तो आप इनको कैसे ठीक कर सकते हो, तो चलो मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसको खोलकर इसके लेदर को बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखो, ये हैं दोस्तों इसके लेदर ब्रेक शू, जो कि हमारे पिछले चक्के के अंदर होते हैं और इनसे हमारी ब्रेक लगती है दोस्तों पिछली। तो ये दोस्तों ख़राब हो जाते हैं ना, तो बाइक में चूं चूं की आवाज़ आने लगती है। तो अगर हमें वो आवाज़ को हटाना है तो दोस्तों इनको खोलकर पहले हम इस पर एक लेंगे आरी का ब्लेड, और उससे दोस्तों इसको करेंगे हम साफ़। इसको हम दोस्तों पूरा रगड़ेंगे, और जो भी इसके अंदर दोस्तों ये कचरा है ना, आपको दिख रहा होगा ब्लैक ब्लैक, तो हम दोस्तों इसको पूरी तरीके से साफ़ कर लेंगे। पहले एक आरी का ब्लेड लेना होगा हमें, और अच्छे तरीके से इसको करके साफ़। यदि आपके बाइक के दोस्तों पिछले पहिए से या जाम भी होता ना पिछला पहिया, तो आप इसको ऐसे ठीक कर सकते हो, ना जाम होगा और ना पीछे से आवाज़ करेगी चूं चूं ब्रेक। कई बार पानी लगने से भी बाइक आवाज़ करने लग जाती है पिछले लेदर उसके। तो पहले हम इसे कर लेंगे आरी के ब्लेड के साथ, और फिर लेंगे हम दोस्तों रेगमार, और रेगमार लेकर फिर इसको हम दोस्तों रेगमार से करेंगे इसको साफ़। तो हमने ले लिया दोस्तों ये रेगमार, देखो, तो इसे हम रेगमार से भी साफ़ करेंगे अच्छी तरीके से। तो आपको दोस्तों इनको नवे ही बना देना है, इतना रगड़ना है कि जैसे कि नवा दिखे ये, तो फिर ये सही सेट होगा। तो हम इसको रेगमार से भी अच्छे तरीके से रगड़ लेते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपको बाइक के बारे में और भी जानकारी जाननी है तो आप हमारे चैनल पर जाओ और सभी वीडियो देख सकते हो। बाइक से दोबारा बाइक में कोई भी दिक्कत है तो आपको उसका सलूशन हमारे चैनल पर मिल जाएगा, आप एक बार जाकर ज़रूर देखना। तो चलो हम इसको कर रहे हैं दोस्तों, अभी साफ़ देख रहे होगे, तो हम इसको पूरा साफ़ कर लेंगे। इतना साफ़ करेंगे कि ये नए जैसे दिखने लगे। तो इसी तरीके से हम इसको दूसरे लेदर को भी साफ़ कर लेंगे। इसके अंदर ये 2 लेदर होते हैं दोस्तों, तो दोनों को साफ़ करके देखो अच्छी तरीके से ये साफ़ हो चुका है। बाकी अभी भी इसमें थोड़ा बहुत ही है, तो चलो इसको भी कर लेते हैं साफ़। एकदम गड्ढा के रेगमार मारना होगा दोस्तों, फिर ना तो ये जाम होगे और ना फिर पिछले पहिए से आवाज़ आएगी। आपकी चाहे कोई सी भी बाइक हो दोस्तों, अगर पिछले पहिए में आवाज़ है तो आप इसी तरीके से इसकी आवाज़ को बंद कर सकते हो। ओनली लेदर की आवाज़ कह रहा हूँ मैं। तो देखो ये हो गया अभी साफ़ अच्छे तरीके से। तो हम इसको दूसरे को भी साफ़ करके फिर इनको फिट कर देंगे, तो इसकी आवाज़ हो जाएगी दोस्तों बंद, और फिर ना ही इसमें कोई प्रॉब्लम आएगी।